पश्चिम बंगाल में ज्यादा कुछ नहीं, दीदी की जाने की खुशियां अभी तक मनाई जा रही हैं। थोड़ा सा लटकुटाई हो रहा है। कोलकाता के 7 पॉइंट पर लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे, तो आप तस्वीर में देख सकते हैं। थोड़ा सा धरपकड़ हो रहा है और थोड़ा सा बुलडोजर एक्शन हो रहा है। अभी फिलहाल थोड़ा थोड़ा ये सब हो रहा है।